अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन वीडियो को स्किप ना करे सो क्योंकि आने वाले वक्त च वीडियो थाकू बहु काफ़ी ज़्यादा कम हो सी। तो इहदे विच असां एक्सपीरियंस करने पाए एक फ्रिज दा, जेरी फ्रिज असां की दी 11,000 रुपये की कबाड़ है। इनको भन त्रोड़ के तो सारा एक्सपीरियंस करे सो तो बिली चौके पैसे कट दिए। तो यह डिटेल समझावन किते मैं को सारे भिरावें को तो वीडियो बढ़ाइए, वीडियो देख सो लाजमी। तो माशाल्लाह फ्रिज जेरी कापर निकती है, बड़ी कापर निकती है उसा जी। ये देने पे ई तरी तुसा आज तीन फ्रिज ना डिठी हो सी कापर एडे घिनो लेना विछापन कापर नाल उस्ता जी पोती लाथी बी गाल करी। ते वीडियो ज़रूर पूरी देख सो तो समझ आओ सी, ताकि आने वाले वक्त कहीं बंदे के कहीं भिरा कबाड़ी के आ वने फ्रिज तो कोई शायद समझ हो बिली फ्रिज इतना कर सकती है। तो वीडियो तुसा ज़रूर देख सो। मैं को शार्टकट करे तो वीडियो को जल्दी बढ़े ताकि जल्दी मुके तो तुम्हारे भिरा में टाइम ज़्यादा ना खर्च थी वे। इतना से एक सिल्वर की जाली निकल ये माशाल्लाह तुसा देख पे दोस्तों कापर छेक छेक के मेरे हाथ छिलीज गन। बाकी माशाल्लाह तो पता तो लग गया उसे कि कितना कापर है इन कबाड़ियाँ भिरा में को। बाकी ना पता का नहीं, कबाड़ियाँ को ज़रूर पता लग गया उसे बेले इन कितना कापर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फ्रिज में को रजा छोड़े इतना रोज़ी दी है। तो मैं सारी भन त्रोड़ के वीडियो के एंड दसा भी देसा कि फ्रिज कितना कजन पैसे, तो मैं कितने की दी और कितना इन्हें मुड़ी थी। तो मैं चौखे बच्चे ने सारा कुछ मैं दसे सो। तो वीडियो पूरी लास्ट तक दसो तो फ़ायदा थी सी इंशाअल्लाह। दोस्तों फ्रिज को सारे को भन त्रोड़ के हिसाब में किते हिसाब करने के बाद मैं को बचे वे 11,000 रुपया पूरा, क्योंकि 11,000 में फ्रिज की दी है तो 22,000 रुपये कजे इन 3 किलो निकती है सिल्वर, 2.5 किलो निकती है कापर, 10 किलो कंप्रेसर, तो तकरीबन 48-49 किलो लूहा है। तो माशाल्लाह रज पे है।